एक गांव में गरीब रमेश जंगल में लकड़ी काटते वक्त एक बोलने वाला तोता पकड़ लेता है। तोता कहता है, मुझे आज़ाद करो, मैं तुम्हें अमीर बना दूं। रमेश हंसते हुए उसे छोड़ देता है। रात को तोता सपने में आता है। सुबह तालाब के पास खुदाई करना। रमेश खोदता है और सोने के सिक्के पाता है। वो सब गरीबों में बांट देता है। गांव का लालची मुखिया तोते को पकड़कर अमीर बनना चाहता है, पर तोता उड़ जाता है और कहता है, लालच से नहीं, नेक दिल से ही खुशहाली आती है। रमेश मुस्कुराता